दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे और एक नए वीडियो के साथ आप सबके खिदमत में आपका भाई फिर से हाजिर है। लाइफ ऑफ फैंसी पिजन चैनल में आप सबको एक बार फिर से वेलकम करते हैं, स्वागत करते हैं। और आज का जो हमारा लॉफ्ट का स्टोरी है वो ये है कि हमारे सारे पिजन्स इस वक्त बहुत ही खुश हैं और थोड़ा बहुत गर्मी भी होना शुरू हो गया। अब वो वाले ठंड नहीं रहे जो पहले हुआ करते थे। और हमारे फ्रिल बैग के चिक्स भी काफ़ी बड़े हो गए हैं, आपको नज़र आ रहा होगा। और दूसरा चिक ये है। और उसके बाद हमारे ब्लैक वाले ने फिर अंडे वगैरह दिए में, उसके ऊपर दोबारा से हैचिंग पे बैठी भी है। और ये वाला जो पिजन है ना, बहुत ही प्यारा लग रहा है भाई मुझे। ये देखो, इसको लुक ज़रा चेक करें, आपको अगर थोड़ा सा पता चले। ये उड़ने वाले कैटेगरी में है, लेकिन रंगत इसकी चेक करें, गले का जो स्टैंडिंग पोजीशन चेक करें ज़रा, क्या खूबसूरत परिंदा है यार। ये अभी बड़ा होगा ना, इसका एक आतंक होगा भाई उड़ने के। अभी ये देखो जिस तरह ये खड़ा है ना, बाकी देखो पिजन किस तरह खड़े हैं, वो थोड़े नहीं है, नॉर्मल टाइप के खड़े हैं। जो उड़ने वाले पिजन होते हैं ना, उनका जो स्टैंडिंग एविएशन होता है, स्टैंडिंग पोजीशन होता है, वो भी चेंज होता है। और हमारे देखें बाकी सारे पिजन बहुत ही हैप्पी हैं। आज के जो मौसम है क्लासी हुआ है भाई। मैं बाहर थोड़ा अगर आपको व्यू कराऊँ, और हमारा जो एरिया है वो आप देख सकते हैं, बड़े खूबसूरत एरिया में हमारा घर लोकेट है। नहीं तो नूनू चामा बस, उनको नहीं हाथ लगाना, उनको नहीं हाथ लगाना, ठीक है। शाबाश नूनू, दो चिन दूंगा तुझे, चिन नूनू, अच्छा तो चिन दो। फू वो ये कह रहे हैं ना, ये छोटा एक चूज़ा है, ठीक है। तो मेरे बेटियों को नहीं अभी नहीं तो आपको उर्दू आती है? उर्दू बोल लेती हो? नहीं उर्दू बोल लेती हो? सुनाओ ज़रा। अच्छा ये क्या है ये? हाँ क्या है? चूज़ा है, चूज़ा क्या है? चूज़ा है, ठीक है। अच्छा ये अभी हमारे देखें, ये जो पेयर नहीं है, ये एक ये मादी है, और इसके जो नर है ना वो वाइट वाला है, ठीक है। इन दोनों का जो पेयर है ना भाई, आतंक मचा देता है ये हमारे उसमें ना। और ये देखें, ये जो पिजन है ना, ओए होए होए, इसका लुक चेक कर यार, आज तो दिल आया हुआ इसके ऊपर। ये दे हो इधर को कोई जिंजुर मजो नहीं नो गले तो नहीं बाबा, तो नहीं गले तो नहीं। अच्छा ये इनको ना प्यार कर रहे हैं दोनों बैठ के ना, देखो उसके ऊपर हाथ फिरा रहे हैं, ठीक है ठीक है। ओ कुले कुले जो बजा ए चिक पा के तेरी पति के दे। ओए ननल क्या भी बाय बाय बाय। फैंसी कबूतरा पालना कोई जट्टा शट्टा का काम कोई नहीं, मैं सिर्फ मुसल्ले ही पाल सकते हैं, क्योंकि मुसल्ले भूँ वटे बदमाश होते हैं। मजाक कर रहा हूँ यार, डोंट टेक सीरियस, ओके। होए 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 यार, अभी ना मौसम चेंज हो रहा है, और चेंज होने की वजह से अभी मज़ा आने वाला है। क्योंकि अभी जैसे ही मौसम अच्छा होता है ना, तो ये सारे ब्रीडिंग पे आ जाते हैं, सारे हैचिंग पे, क्रॉसिंग पे आ जाते हैं। तो उससे हमारा जो नहीं है लॉफ्ट में बहुत ज़्यादा अंडे नज़र आते हैं। फिर भाई हर कोने में अंडे ही नज़र आते हैं। हमारे पास इस वक्त कितने पेयर हैं? 1 पेयर, 2 पेयर, 3 पेयर, 4 पेयर, 5 पेयर है हमारे पास। बच्चों में मिला के 6 पेयर है। नन्ना दे दे ये दाना फोई, ये ना यहाँ इधर से दाना निकाल के फेंको। अनीता इधर इसमें दाना निकालो। हाँ, और ये कबूतर उधर फेंको, उधर ज़मीन पे फेंको। जहाँ पे लाइट है यहाँ फेंको। शाबाश, गुड। अरे नन्ना यहाँ जाओ, वहीं नन्ना इधर आओ। ये देखो भाई, बस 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 बस, ठीक है और नहीं फेंका। इनका पेट भरा हुआ इसलिए खाने के लिए आया नहीं रहे। और आज जो मौसम है ना, बड़ा क्लासी हुआ है कसम। और ये देखो फ्लेक्स मैंने लगाया हुआ था फ्रंट पे, और साइड से हमने उतार दिया ताकि जब धूप वगैरह आता है ना तो हम इसको साइड कर दें। इधर रिफ्लेक्स लगा हुआ, इधर रिफ्लेक्स लगा हुआ। गर्मियों में हमारे जो लोग नहीं, उसके लिए कोई परेशानी नहीं है। मच्छर का ना, गर्मियों में बहुत ज़्यादा शिकायत तो होते हैं लोगों को कि हमारे चिक्स छोटे थे, ठीक है, तो मच्छर के काटने की वजह से दाने निकल आए और वो एक्सपायर हो गए, इस तरह की शिकायत आते हैं। तो हमारी ये लोग जो नहीं है, मैंने काफ़ी सोच समझ के इसके ऊपर ये बारीक जाली लगवाया है
पूरा केज के अंदर, ठीक है। और फ्रेम वगैरह मजबूत लोहे का हमने फ्रेम लगवाया, ये देखें, ठीक है। तो कोई मसला नहीं। और नीचे से हमने पूरा, अभी इसके ऊपर काफ़ी काम है यार। नहीं देखा अंडा था ये पिन, उधर अंडा, हाँ उधर अंडा, उसके पास नहीं जाना, इधर वापस आओ। ये तीन दिन क्या देखेंगे बहुत उधर, तीन दिन इसका बहुत उधर ना बताएंगे का। अच्छा ये जो ब्लैक वाला है ना, ये ब्लैक वाला जो बीच में वो, और ऊपर वाला जो ब्लैक वाला है, वो दोनों एक दूसरे के साथ पेयर हैं। और मेरे बाद आने वाला खाना शुरू कर दिया, और उन्होंने ये अंडे दिए हैं अभी। इधर दिया पुत खुद जमा जाओ मैं क्या इधर दिया हूँ इसका, इधर आओ, इधर साइड इनको खाने दो। तो मुझे तो नहीं आज तो एक जन्मा था, एक तो एक तो नहीं, एक त्यो तो कुछ बताइए हमने। बस और नहीं फेंकना भाई, ये खाने तो पहले। अब इधर साइड पे जो वो लोग, ताकि वो लोग आके खाएंगे, इधर साइड पे रहो, शाबाश साइड पे, इधर आ जाओ अनेता, अब भी इधर आ जाओ। फामा मताम गंदा, पूरा केज गंदा है। और जब एक टाइम है, कल संडे को करेंगे, अभी नहीं साफ करना, अभी छोड़ो। पाँव साफ करो, हाँ इस तरह साफ करो। ये देखो हमारे फील्ड पे कितना प्यारा लग रहा है आज।